ये बंदा फुटबॉल की मदद से घोड़े को तोड़ेगा, देखते हैं इसके अंदर से क्या निकलता है। अरे वाह, इसके अंदर से तो फिर वो एक और घोड़ा निकला है। अभी हाथीनुमा पुतले को देखते हैं, इसके अंदर से क्या निकलता है। इसके अंदर से भी वैसा ही पुतला निकल के आ रहा है जैसा कि उसने ऊपर से फुटबॉल से तोड़ा है। उसके बाद देखते हैं इसके अंदर से क्या निकलता है। ये देखने से पहले इस तस्वीर को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिए। अरे वाह, इसके अंदर से तो एक खूबसूरत नौजवान सी लड़की निकल के आई है।